हेलो वेलकम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे डीडीए की जो एक्यूरेसी पे जेएसए की पे डाउट था वो तो आज क्लियर हो गया है। ये डीडीए रिक्रूटमेंट सेल से ईमेल के थ्रू जवाब मिला है। इसमें बताया है कि एक्यूरेसी रिक्वायर्ड 100% मीन्स यू हैव टू टाइप ऑल द वर्ड करेक्टली। मतलब कि 100% एक्यूरेसी पूरे पैराग्राफ में नहीं चाहिए, सिर्फ वर्ड पे चाहिए। अगर आपने वो वर्ड एक भी अक्षर गलत कर दिया तो वो काउंट नहीं होगा। तो इससे ये भी पता लगता है कि हमें 350 वर्ड ही ठीक करने हैं, की स्ट्रोक से अब इसकी स्पीड काउंट नहीं होगी। तो यही वीडियो में बताना था। थैंक यू।